Hello students, a very good day to all of you. We will start our day with the COVID pledge, that is, I, Reena Verma, commit to be vigilant and bear in mind, that is to myself and my colleagues from COVID-19. I follow two key COVID instructions like wearing mask, keeping social distance and washing my hand gradually at regular interval of time to help prevent myself and my colleagues from this drastic disease of COVID-19. I hope all of you are staying home safe from this chronic disease and following the instructions of wearing mask, keeping social distance whenever you are going outside in public, and washing your hand gradually at regular interval of time to help prevent yourself from this chronic disease. Now we will resume our chapter, that is chapter number 5. Now we are starting with our exercise, that is number E. Underline the abstract noun in these sentences. Now, what are the abstract nouns? As we have done, abstract nouns are, it is a noun that cannot be touch, see, hear, smell or taste. ये वो noun होता है जिसको कि हम touch नहीं कर सकते, देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, smell नहीं कर सकते या taste नहीं कर सकते. तो these are the noun. और इसके example थे हमारे पास loyalty, sincerity, charity, patience, surprise and truth. And abstract noun can be formed by adding suffixes to some adjective, verb and common noun. ठीक है. तो over here what we have to do, we have to underline the abstract noun. Now our first sentence is live in peace with others. तो इसमें हमारा abstract noun है peace. In second, the refugee live in poverty. यहाँ पे हमारा abstract noun है poverty. The tourist was charmed by the beauty of Taj Mahal. तो over here beauty is our abstract noun. What is the reason of your happiness? That is interrogative. Like यहाँ पे question पूछा गया है. तो over here happiness is our abstract noun. Next, his fitness and strength help him to do well in the races. तो यहाँ पे fitness and strength, these two are the abstract noun. You could be jailed for showing cruelty to the animals. तो यहाँ पे cruelty क्या है? क्रूरता. अभी cruelty we cannot see, touch, hear or smell. It is only thing that we can feel, right? It is an emotion. So over here, cruelty is an abstract noun. If only our lives could be full of joy and without any sorrow. तो यहाँ पे हमारा है सुख और दुख. ये दोनों ऐसी चीज़ें हैं जिसको हम देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, सुन नहीं सकते, सूंघ या टेस्ट नहीं कर सकते. वी कैन ओनली फील देम. वी कैन फील जॉय एंड वी कैन फील सॉरो. सो जॉय एंड सॉरो बोथ ओवर हियर आर अवर एब्स्ट्रैक्ट नाउंस. सो द जज वॉन्ट टू फाइंड आउट द ट्रूथ. तो सच. नाउ वट इज ट्रूथ बच्चे? ट्रूथ इज समथिंग दैट वी कैन ओनली फील, लाइक इट इज़ अ ट्रू थिंग. सो ओवर हेयर ट्रूथ इज अवर abstract noun. So we could see fear in the thief's eye. Fear, डर. डर को हम देख सकते हैं, not in the that sense. डर को हम महसूस कर सकते हैं. We can feel that he is feeling fear. So over here we could see fear in the thief's eye. उसकी आंखों में हम जो वो डर महसूस करता है उसको महसूस कर सकते हैं. तो यहाँ पे हमारा fear क्या बन जाता है? abstract noun. He looked at the pile of garbage with disgust. Disgust क्या होता है बच्चे? Disgust means निंदामय तरीके, यानी कि जैसे कि नकारना, जैसे कि हम आमतौर पे घृणा मानते हैं किसी चीज़ पे. ठीक है. उसने कूड़े के ढेर के ऊपर घृणा वाले इम्प्रेशन के साथ देखा. इट इज़ एन इम्प्रेशन, सो इट इज़ डिस्गस्ट. देन ही पैटेड हिज स्टमक विद सेटिस्फैक्शन आफ्टर ही फिनिश्ड डिनर. यानी कि खाना खाने के बाद उन्होंने संतुष्टि के साथ अपने पेट पे हाथ फेरा. तो ओवर हेयर वट इज सेटिस्फैक्शन बच्चा? सेटिस्फैक्शन इज अ फीलिंग कि हमने खाना खा लिया, पेट भर गया, तो हम कहते हैं जी अभी हमें संतुष्टि हो गई, तो वी आर सेटिस्फाइड. तो सेटिस्फाइड इज समथिंग दैट वी कैन ओनली फील. तो ओवर हेयर सेटिस्फैक्शन इज एन एब्स्ट्रैक्ट नाउन. हर आईज वर फुल ऑफ होप एज शी आस्क्ड हर मदर टू लेट हर कीप द पपी. उसकी आंखें उम्मीद से भरी हुई थी जब उन्होंने अपनी माँ को बोला कि वो ये कुत्ते के बच्चे को रखना चाहते हैं. तो होप क्या होता है बच्चे? उम्मीद. इट इज़ एन एक्सपेक्टेशन. इट इज़ नॉट समथिंग टू बी कैरी और टू बी टेकन अवे और टू बी टेस्टेड. इट इज़ अ फीलिंग कि हम उम्मीद करते हैं, वी फेल्ट दैट. तो ओवर हेयर होप हमारा क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन. नाउ नेक्स्ट इज ट्रूथफुलनेस इज ग्रेट क्वालिटी. तो यहाँ पे हमने ट्रूथ किया था, तो ओवर हेयर इज
ट्रूथफुलनेस. ट्रूथ का मीनिंग होता है सच, एंड ट्रूथफुलनेस सच्चाई. सच्चाई जो है किसी की इंसान में अगर सच्चाई होती है तो वो उसकी सबसे बड़ी क्वालिटी होती है. तो ओवर हेयर ट्रूथफुलनेस इज अवर एब्स्ट्रैक्ट नाउन. नाउ यूज द अप्रोप्रिएट सफिक्स टू चेंज ईच दीज वर्ड्स इनटू एब्स्ट्रैक्ट नाउन. यू विल हेल्प टू स्लाइटली चेंज द स्पेलिंग टू फॉर सम. ठीक है, तो नीचे जो हमें सेंटेंस दिए हुए हैं उसको हमें एब्स्ट्रैक्ट नाउन में कन्वर्ट करना है इन सफिक्स के साथ, और उसके कुछ स्पेलिंग भी चेंज हो जाएंगे. जैसे फर्स्ट है हमारे पास अपीयर. अपीयर में हम लगा सकते हैं ई एन सी ई और ए एन सी ई. इसमें लगता है ई एन सी ई, दैट इज अपीयरेंस. अपीयर होता है सामने आना, अपीयरेंस होता है कैसे हम दिख रहे हैं. नेक्स्ट इज इन्फॉर्म. इन्फॉर्म होता है किसी को सूचना देना. इन्फॉर्मेशन इसके साथ लग जाएगा ए टी आई ओ एन, एशन, दैट इज इन्फॉर्मेशन. इन्फॉर्मेशन का मतलब होता है सूचना. नाउ नेक्स्ट इज वीक. वीक का मतलब होता है कमजोर. इसके साथ लग जाएगा एन ई डबल एस, इट बिकम्स वीकनेस. वीकनेस का मतलब होता है कमजोरी. नेक्स्ट इज डिवाइड. डिवाइड आप सभी को पता है, आप मैथमेटिक्स में क्या करते हो, डिवाइड करते हो. डिवाइड की फॉर्मुलेशन को हम बोलेंगे एस आई ओ एन, डी आई डी आई एस आई ओ एन, दैट इज डिवीजन. नाउ नेक्स्ट इज मैरी. यहाँ पे मैरी का मतलब क्या है, खुशी. ठीक है, इसके साथ क्या लगता है, मैरीमेंट, खुशी को मनाना. इट बिकम एम ई डबल आर आई एम ई एन टी. नेक्स्ट इज स्केयर्स. स्केयर्स होता है बच्चे जो चीज़ें कम होती हैं. ठीक है, स्केयर्स. देन होता है, इसके साथ लगाएंगे हम ई को हटा के आई टी वाई, स्केयर्सिटी. स्केयर्सिटी का मतलब चीज़ों की कमी होना. नेक्स्ट इज फियरफुल. फियरफुल होता है डर से भरा हुआ. इसके साथ लग जाएगा एन ई डबल एस, फियरफुलनेस. नेक्स्ट इज बच्चे फादर. फादर का मीनिंग होता है पिता. फादर के साथ लगेगा बच्चे फादरशिप नहीं होता, फ्रेंड के साथ लगाते हैं हम शिप. फादर का साथ लगता है हमारा फादरहुड. ठीक है, इसका मतलब हो गया, फादरहुड का मतलब होता है पितृत्व, यानी कि पिता वाले भाव से. नेक्स्ट इज कॉम्प्लेक्स. कॉम्प्लेक्स का मीनिंग क्या होता है बच्चे, कि जो कॉम्प्लिकेटेड हो, ज़्यादा उलझा हुआ हो. इसके साथ लगाएंगे हम आई टी वाई, इट बिकम कम्प्लेक्सिटी. कम्प्लेक्सिटी का मीनिंग क्या होता है, कि चीज़ों में उलझन का जो बढ़ावा होता चला जाता है. नेक्स्ट इज अराइव. अराइव का मतलब होता है आना. इसके साथ लग जाएगा ए एल, ई को काट के लग जाएगा ए डबल आर आई बी ए एल. अराइवल का मतलब होता है आने का समय, कि उनका अराइवल कितने बजे का आना है या कब आना है. देन वी हैव टाइडी. टाइडी का मीनिंग आप सबको पता है, इट इज मीन साफ. टाइडी का हम अगर नाउन बनाएंगे, एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या बनेगा, टाइडीनेस, यानी कि साफ सुथरा करना. इन द एंड वी हैव रिजिस्ट. रिजिस्ट का मतलब होता है विरोध करना. इसके साथ लग जाएगा ए एन सी ई, रिजिस्टेंस. रिजिस्टेंस का मीनिंग क्या हो जाएगा, किसी चीज़ के विरोध के लिए हम जिस वस्तु का या जिस भी भाव का इस्तेमाल करते हैं उसको हम बोलते हैं रेजिस्टेंस. सो दिस इज ऑल ऑफ द चैप्टर ऑफ नाउन. वी हैव डन सो फार विद द डेफिनेशन ऑफ नाउन. देन वी हैव डन द डिफरेंट टाइप्स ऑफ नाउन, कॉमन, प्रॉपर, कलेक्टिव एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स. उसकी सफिक्स एंड एग्जाम्पल्स के साथ हमने एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्रिएट भी कर लिए. वी हैव डन द फर्स्ट एक्सरसाइज, दैट इज अंडरलाइन प्रॉपर नाउन. सेकेंड वन इज ऑल्सो डन, दैट इज राइट कॉमन नाउन फॉर ईच प्रॉपर नाउन. थर्ड वन इज अंडरलाइन कलेक्टिव नाउन, दैट इज ऑल्सो डन बाय अस. फोर्थ वन इज द फिल इन द ब्लैंक्स विद करेक्ट कलेक्टिव फॉर्म ऑफ द वर्ब्स, ये भी हमारे साथ किया हुआ है. वी हैव टुडे फिनिश्ड अवर लास्ट एक्सरसाइज, दैट इज अंडरलाइन द एब्स्ट्रैक्ट नाउन ऑफ द सेंटेंसेस एंड यूज अप्रोप्रिएट सफिक्स टू चेंज दीज वर्ड्स इन टू एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स एंड यू हैव टू स्लाइटली चेंज द स्पेलिंग फॉर सम. वी हैव डन दिस ऑल्सो. सो दिस इज ऑल ऑफ द चैप्टर फॉर नाउन. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू ऑल.